अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एक्सीलेंट टेक्नोलॉजीज़। इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम एक धावा टेक्नोलॉजी का NVR है जो 4K में रिकॉर्डिंग करता है, इसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे और इसके बारे में आपको मज़ीद मालूमात दूंगा। इससे पहले मैं CCTV और सिक्योरिटी कैमरा के ऊपर काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के कैमरों के बारे में मैंने बताया है और उनकी कॉन्फ़िगरेशन किस तरह की जाती है और NVR कॉन्फ़िगरेशन किस तरह की जाती है इसके बारे में बता चुका हूँ। आज की वीडियो हमारी इसी सिलसिले में है। तो दोस्तों, अपनी आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल के आइकॉन को दबाना मत भूलिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं अपने आज की वीडियो की जानिब। तो दोस्तों, ये एक मैंने NVR परचेज़ किया है, धावा टेक्नोलॉजी का NVR है। ये इस NVR की खुसूसियात ये है कि ये 4K तक वीडियो की रिकॉर्डिंग कर सकता है। एक 4K 8 चैनल का NVR, इसमें हम 8 जो हैं कैमरे ऐड कर सकते हैं। उनकी 8 कैमरों की हम लाइव व्यू भी देख सकते हैं और उसकी रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो इसके बारे में आपको बता दूं कि इसका मॉडल नंबर है NVR 4108 4KS2। ये हमारा NVR है धावा टेक्नोलॉजी का। तो चलिए इसकी सबसे पहले हम अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले इसको मैं खोल तो चुका हूँ मगर फिर भी एक बार आपको दिखाने के लिए मैं दोबारा कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये हमारे पास एक NVR है, बिल्कुल सिंपल सा NVR है, एक छोटा सा। तो दोस्तों, ये धावा टेक्नोलॉजी की इसके ऊपर ब्रांडिंग हुई है। और इसके बाद जल्दी से मैं आपको ये बता दूं, इसकी जो पोर्ट्स बैक साइड पे दी गई हैं, इसकी 2 USB पोर्ट हैं जिसमें हम माउस और बैकअप इनके थ्रू ले सकते हैं। और ये इसके डिस्प्ले के लिए जो हमने LCD के साथ इसको कनेक्ट करना है अपनी, या LED के साथ HDMI केबल के थ्रू हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और ये माइक आउट और माइक इन की जो है केबलें हैं हमारी, ये VGA केबल है। अगर हम इसके साथ VGA के थ्रू हम इसका डिस्प्ले लेना चाहते हैं तो हम इससे ले सकते हैं। इसके बाद ये इसकी नेटवर्क पोर्ट है और ये इसका पावर देने के लिए एक 12 वोल्ट DC इसके साथ में अडाप्टर दिया गया है, इसके थ्रू हम इसको पावर दे सकते हैं। चलो देखते हैं इसके साथ और हमें क्या कुछ मिला है। ये इसके साथ हमें बॉक्स दिया गया है। सबसे पहले एक माउस हमें दिया गया है इसके साथ। इसके अलावा हमें 2 केबलें दी गई हैं इसकी हार्ड लगाने के लिए। ये इसका पावर अडाप्टर है और ये इसकी एक नेटवर्क केबल है। तो ये दोस्तों हमारा एक धावा टेक्नोलॉजी का NVR है। सबसे पहले इसको खोलते हैं, खोल के इसमें हार्ड हम फिट करेंगे। दोस्तों साहब, इसके हार्ड फिट करने से पहले इसकी हार्ड ड्राइव के बारे में आपको बता दूं और इंशाल्लाह इस वीडियो के दौरान मैं आपको एंड पे ये बताऊंगा कि इसकी प्राइस कितनी है। इसकी प्राइस के बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, ये एक हमने 40B की इसकी हार्ड इसके साथ आई है। तो इसको हम इसके अंदर इसको लगाते हैं। सबसे पहले इसके हम ये जो 4 स्क्रू साइड पे दिए गए हैं इसको हम ओपन कर लेंगे। तो उसके दोस्तों हमने स्क्रू खोल लिए, इसको हमने आराम से इसको ओपन हमने कर लेना है। ये इसके लॉक दी हुई है, हमने इसको ओपन कर ली है। तो इसमें इसका ये एक बोर्ड लगा हुआ है और बोर्ड के साथ इस छोटा सा इन्होंने फैन लगाया है इसके बोर्ड को ठंडा रखने के लिए। अब हम सबसे पहले इसकी जो है हार्ड को इसमें फिट करेंगे। हार्ड को फिट करने के लिए इसके ये 4 स्क्रू दिए गए हैं, इनको हम लगाएंगे। सबसे पहले हम इसमें ये 4 स्क्रू लगा लेते हैं। सॉरी, हमें पहले इसकी जो है हार्ड इस तरह रख लेनी है। रखने के बाद इसको हमने उल्टा करना है। उल्टा करने के बाद ये जो हमें इसके 4 स्क्रू इसके बराबर लाने हैं, जहाँ पे ये इसके हमें सुराख दिए गए, इधर हमने 4 इसके स्क्रू लगा देने हैं। तो दोस्तों, इसके हमने ये 4 स्क्रू लगा दिए हैं। इसके साथ ये हमारी हार्ड इसके साथ फिट हो गई है। अब हम इसमें केबल लगाएंगे। ये हार्ड को हमने पावर देने के लिए हमारे पास एक केबल है,
इधर वाइट कलर की बनी हुई है, तो हमने ये वाली साइड इसकी यहाँ पे लगा देनी है। इस साइड पे लगाने के बाद ये ब्लैक वाली साइड है, हमने इधर इसको हार्ड ड्राइव में लगा देना है। ये हमारी पावर केबल लग गई है। इसके बाद हमारे पास ये एक छोटी सी साटा केबल है, इसको हम कनेक्ट करते हैं। एक साइड हमने इधर इसकी बोर्ड में लगा देनी है और दूसरी साइड हमने अपनी हार्ड में लगा देनी है। तो दोस्तों ये हमारी हार्ड ड्राइव इसमें फिट हो गई है। अब हम इसको जो है इसका बंद कर लेते हैं। अब हमने इसके 4 स्क्रू वापस लगा देने हैं। इस तरह हमारा NVR हमने हार्ड लगा दी। इसके बारे में मैंने आपको बता दी है। दोस्तों अब इसकी हम प्राइस की बात कर लेते हैं। दोस्तों इसकी जो प्राइस है हमारे पास वो है तकरीबन 13,000 रुपया इस NVR की प्राइस है। 4K जो है 8 चैनल NVR है हमारा। इसका मॉडल नंबर मैंने आपको बता दिया है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इसको ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी हार्ड ड्राइव है। हार्ड ड्राइव की हमारी प्राइस जो है वो 15,500 रुपया है। अगर उसको भी आप परचेज़ करना चाहते हैं, ये 4 TB हार्ड ड्राइव है, तो आप दिए गए लिंक से जाके आप परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर दोस्तों आप मेरी नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हैं इसकी कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और कमेंट्स कीजिए अगर आप देखना चाहते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, जिसमें हम ये देखेंगे कि अगर हमारे पास 5 कैमरे हैं 2 मेगापिक्सल के, तो हमें उसके लिए कितनी जो है स्टोरेज की जो है हार्ड ड्राइव चाहिए, उसके बारे में बताऊंगा। उस एक ऐसी एप्लीकेशन है जिसके ज़रिए हम ये देख सकते हैं कि कैमरों की जितनी कैलकुलेशन है, चाहे उसकी स्टोरेज की है, चाहे उसका लेंस करना है, कुछ भी है, इंशाल्लाह उस एप्लीकेशन के थ्रू मैं आपको मुकम्मल इनकी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। जाने से पहले एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल के आइकॉन को दबाना मत भूलें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।